इंडियन आइडल 12 की सेट से आई बुरी खबर, इस तारीख तक बंद रहेगी शूटिंग। नमस्कार दोस्तों, आपने लॉगिन किया है बॉलीवुड झमेला। इंडियन आइडल सीजन 12 इस वक्त अपने ज़बरदस्त दौर से गुजर रहा है। हर हफ्ते शो में एक नया ही रंग देखने को मिलता है, जिसे देखकर हर कोई एंटरटेन होता है। पर ऐसा लगता है कि शो को किसी की बुरी नज़र लग गई है। सिर्फ यही शो नहीं, बल्कि टीवी पर प्रसारित होने वाले सभी शो पर। जी हाँ, दरअसल ऐसा हुआ है कि कोरोना महामारी एक बार फिर से अपना भयंकर रूप दिखाती नजर आ रही है, जिसकी चपेट में कई बड़े बड़े बॉलीवुड सेलिब्रिटी भी आ चुके हैं। और आमजन के स्वास्थ्य और सुरक्षा को देखते हुए महाराष्ट्र सरकार ने यह निर्णय लिया है कि 14 दिनों तक धारा 144 लागू रहेगी और लॉकडाउन जैसी ही सख्ती बरती जाएगी, जिससे कि फिल्म और टीवी सभी की शूटिंग पर रोक लगा दी गई है, क्योंकि यहाँ से भी आए दिन कई सारे नए कोविड केसेस सामने आ रहे थे। तो इंडियन आइडल 12 सिर्फ इसी सप्ताह आने वाला है, क्योंकि इसका शूट पहले हो चुका था। अब आगे 2-3 सप्ताह के लिए शूट नहीं होगा। तो रियलिटी शो के शौकीनों के लिए ये एक खराब खबर हो सकती है, पर सभी की पहली प्राथमिकता स्वास्थ्य ही होगी। इस खबर पर आपकी क्या राय है, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। फॉर मोर अपडेट सब्सक्राइब नाउ।